टायर में ग्रिप पकड़ा रहा हूँ। तो अभी तो ज़्यादा ग्रिप नहीं करवा रहा हूँ, पर ट्राई कर रहा हूँ, ऐसे कभी कभी ट्राई करता हूँ किसी किसी दिन टाइम रहता है जब। तो आज हमारे पास नाइट में टाइम था, तो अभी टायर ग्रिप लगवा रहा हूँ इनसे। तो ग्रिप तो बढ़िया पकड़ रहे हैं, काफ़ी जान लग रही हाथों में। तो मैं लेफ़्ट साइड से पकड़ा हुआ हूँ और मेरा सीधा ही हाथ चलता है, तब भी मतलब साइड में हाथ में तो पता चलता है जब दोनों साथ में पकड़ते हैं तो दम लगता है काफ़ी।